काश ये लोग मुझे भी देखिए समझते। भाई दुबई में जिस तरह प्लम्बर का बड़े-बड़े काम शहरों कैसे में होता है। ये जो स्वतंत्रता काम हम लोग होती किए है, हैं, वैसा ही इस थोड़ा-सा काम को सपोर्ट दुबई अगर में छोटे-मोटे पोटिंग का काम एजेंसीज़ बोला को जाता है। ये तो प्लम्बर शायद का काम मैं है। भी थोड़ा चमकने लगूँ। इस टाइप शायद बीम आप के लोग नीचे जानते में ही सब नहीं काम हुआ है, लेकिन या फिर इसको सोचते पोटिंग का हो कि काम एक बोला फॉलो से जाता क्या है। ही होगा यार। देखो पर कैसे सच दुबई में में काम होता है। आपका वही एक सिर्फ फॉलो बालू का रेत ही मेरे रेत लिए मिलता सब है इधर, कुछ बन समझा। सकता है। काम करना इतना आसान नहीं है दुबई में, बहुत गर्मी भी है। देखो दुबई में कैसे काम होता है। ये मेरा इंटरमास कंपनी है।